الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني اسلامی اور دینی بھائیوں اور محترم اساتذہ کرام، پچھلے جمعے کے خطبے میں جو آخری بات آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ مسلمان اور یہ امت اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتی ہے جب تک کہ اس امت کے سارے افراد اپنی زندگی کے تمام شعبوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی نہ کریں، ان کی کامیابی اور کامرانی کی ضمانت صرف اور صرف اس بات میں ہے کہ وہ اپنے عقائد میں، اپنے اعمال میں، اپنی عبادات میں، اپنے سلوک اور اخلاق میں، اپنی معاشرت میں، اپنی معیشت میں اور اپنے جملہ معاملات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے کی کوشش کریں۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے اور حیرت ہوتی ہے کہ اس امت کا ایک طبقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کے تعلق سے افراط میں مبتلا ہے اور وہیں دوسرا طبقہ ہے اس امت کا جو تفریط میں مبتلا ہے۔ بعض لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام اور آپ کے مرتبے کو اتنا زیادہ بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں، اتنا زیادہ بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خدائی صفات دینے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ رب العزت کی جو صفات ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ اونچا مقام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا جائے، اور اسی کوشش میں اللہ کے رسول کو کوئی عالم الغیب کہتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ ہو چکا ہے اس دنیا میں، جو ہو رہا ہے اور جو آئندہ ہوگا، ساری چیزوں کا علم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تھا۔ کوئی کہتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حاضر و ناظر ہے، جس طریقے سے اللہ رب العزت کا علم ہر جگہ موجود ہے اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی علم کے اعتبار سے نہیں بلکہ ذات کے اعتبار سے حاضر و ناظر ہے۔
کوئی یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مختار کل ہے، اس پوری کائنات کو چلانے والے ہیں، آپ کی مرضی کے بغیر اس کائنات کا کوئی پتا نہیں ہو سکتا ہے، کوئی یہ اعتقاد یہ عقیدہ رکھتا ہے، اور کوئی مسلمان کہتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے اپنے نور سے پیدا فرمایا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت کا انکار کرتا ہے کہ آپ بشر نہیں ہیں بلکہ آپ کو اللہ رب العزت نے اپنے نور سے پیدا فرمایا ہے۔ ایک طرف تو مسلمانوں کا یہ طبقہ ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ صف اللہ رب العزت کی صفات ہے وہ دینے کی کوشش کرتا ہے، مقام و مرتبہ اونچا بڑھا اونچا اٹھانے کی کوشش کرتا ہے، اور دوسری طرف امت کا مسلمانوں کا ایک طبقہ وہ ہے جو اپنے عبادات میں اپنے دینی مسائل میں سوائے اپنے عالم کی بات کے، اپنے مولوی کی بات کے، اپنے امام کی بات کے، دوسرے کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کسی بھی حال میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو آخر یہ تضاد ہے کہ نہیں ہے؟ ایک طرف تو ہم اللہ کے رسول کو اتنا بڑا ہے اور دوسری طرف ہم سے کوئی لاکھ یہ بات کہے اور بتلائے اور سمجھائے کہ یہ چیز اللہ کے رسول کی سنت کے خلاف ہے، آپ کی حدیث کے خلاف ہے، ہم اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اگر کسی نے کوئی کتاب لکھی ہے اور عنوان اس کا یہ رکھا ہے اللہ کے رسول کی نماز آپ کی سنت کے مطابق ہونی چاہیے، صلاۃ نبوی، اللہ کے رسول نماز کس طریقے سے پڑھا کرتے تھے، ہم اس کتاب کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ لیکن اگر کسی مولوی کے نام سے کوئی کتاب لکھ دی جائے کہ فلاں صاحب کی یہ صلاۃ ہے، فلاں امام صاحب کی یہ صلاۃ ہے، اس پر ہم کوئی اعتراض کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ لیکن ہاں، اللہ کے رسول کی سنت کے مطابق جو طریقہ بتلایا گیا ہے اس پر ہمارے دل و دماغ میں بہت سارے اعتراضات اٹھتے ہیں، اور اللہ کے رسول کی سنت اور آپ کی حدیث کی توہین یہاں تک پہنچ گئی، یہ باتیں کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں کہ ہم اپنے مسلک کو اور اپنے امام کو کتنا بڑھاتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مقابلے میں کتنا بڑھاتے ہیں، لکھا ہوا ہے کتابوں کے اندر، لکھا ہے کل آیت او حدیث یخالف قول امامنا فهو مؤول او منسوخ، ہر وہ آیت، قرآن کی آیت اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو ہمارے امام کے قول کے مخالف ہو، تو وہ حدیث، وہ آیت کیا ہے؟ مؤول ہے، اس کی تاویل کی جائے گی۔ یعنی قرآن کی آیت کا معنی اور مفہوم جو اصل معنی اس کا ہوتا ہے، اس سے قطع نظر اپنے امام کے قول کے مطابق قرآن کا معنی بیان کیا جائے گا، بجائے اس کے کہ امام کے قول کو قرآن کے قول کے مطابق کرنے کی کوشش کی جائے۔ کیا کریں گے؟ یہ کریں گے کہ قرآن کو اپنے امام کے قول کے مطابق معنی میں تبدیلی کریں گے، اس کی معنی میں ہیر پھیر کریں گے، معنی کو ادھر سے ادھر کریں گے۔ اگر ہمارے امام کے قول کے مطابق وہ آیت نہیں آتی ہے، اور اسی طریقے سے کوئی حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہمارے مسلک کے امام کے قول سے ٹکراتی ہے، کیا کریں گے؟ اس کی بھی تاویل کریں گے۔ معنی اور مفہوم جو اس کا اصل ہوتا ہے، اس سے اس کو پھیرنے کی کوشش کریں گے، ہٹانے کی کوشش کریں گے۔ اور بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ قرآن کے معنی کو نہیں پھیرا جا سکتا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں کی جا سکتی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا معنی اور مفہوم بھی امام کے قول کے مطابق
तसल्लुक नहीं किया जा सकता है, मुमकिन ही नहीं है। फिर क्या करेंगे? फिर ये करेंगे कि कुरान की आयत मनसूख है, वो काबिले अमल नहीं है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी मनसूख है, काबिले अमल नहीं है। आप सोचिए कितनी खतरनाक बात है। एक तरफ तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना ऊंचा बढ़ाया जाता है, इतना ऊंचा मकाम दिया जाता है, और दूसरी जानिब हम अपने इमाम के मुकाबले में, अपने मौलवी के मुकाबले में अल्लाह के रसूल की बात मानने के लिए तैयार नहीं। ये तजाद है कि नहीं है? कि आखिर ऐसा हम क्यों करते हैं? और अफसोस होता है, किताबों में यह बात भी लिखी हुई है कि अकीदे में हमारा इमाम अलग है, अकायद के बाद में हम किस इमाम की पैरवी करते हैं, ये किताबों में बाकायदा दस्तखत के, सैकड़ों उलमा के दस्तखत के साथ ये बात लिखी हुई है। मैं किताब दिखाना नहीं चाहता हूं, लेकिन हाँ ये बताना चाहता हूं कि कहते हैं कि अकायद में, अकीदे में हमारा इमाम फला है, और जो अमली अहकाम है, नमाज, रोजा, हज, जकात, उनके अदा करने के लिए हमारा फला इमाम है, सियासी उमूर तय करने के लिए फला इमाम है, सुलूक और अखलाक पर अमल करने के लिए फला फला हमारे इमाम है, हमारी तर्ज मुआशरत का इमाम अलग है, हमारी सियासत का इमाम अलग है, हमारी इबादत का इमाम अलग है, हमारे अकायद का इमाम अलग है। लेकिन जरा यह तो बताएं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इमाम है कि नहीं है? अल्लाह के रसूल तो इमामुल अंबिया है, सबसे ऊंची अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात होनी चाहिए। जिंदगी के हर पहलू में हमें यह देखना है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कैसे किया है, चाहे वो हमारा छोटा अमल हो या बड़ा अमल हो। कुछ लोगों ने यह दावा किया था कि हम अल्लाह रब्बुल इज्जत से मोहब्बत करते हैं, अल्लाह ताला के चाहने वाले हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि ऐसे नहीं। जो शख्स ये दावा कर दे कि मैं अल्लाह से मोहब्बत करता हूं, उसका दावा कबूल नहीं किया जाएगा जब तक उसकी दलील पेश न करे। दलील क्या है? अल्लाह ताला ने फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी, अगर तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत है, सही माना में अल्लाह से मोहब्बत करते हो, तो उसका मेयार और पैमाना क्या होगा? फत्तबिउनी, मेरी इत्तबा करो, मेरी ताबेदारी करो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर चलो। अगर अल्लाह के रसूल की सुन्नत पर चलोगे, आपके तरीके पर चलोगे, तभी यह तस्लीम किया जाएगा कि आपको अल्लाह से मोहब्बत है। और अगर अल्लाह के रसूल की सुन्नत पर हम अमल करने के लिए तैयार नहीं है, तावीलात करते हैं, और हमने जिंदगी के जितने भी आमाल हैं, जिंदगी के जितने भी हमारे शोबे हैं, हमने हर शोबे में अपना एक अलग इमाम मुकर्रर किया हुआ है, तो मैं ये सवाल करता हूं कि क्या हमारा ये अल्लाह से दावा मोहब्बत का दुरुस्त हो सकता है, सही हो सकता है? कतई सही नहीं। जब तक हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर नहीं चलेंगे, जिंदगी का कोई भी अमल हो, और मेरी गुफ्तगू चूंकि हज से, हज के मुतालिक चल रही थी, हज एक अजीम इबादत है, कितनी अजीम है ये बात मैं इससे पहले बयान कर चुका हूं, लिहाजा इस इबादत में भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर हमें चलना होगा। आपके तरीके ही पर अमल करके हज की अदायगी करेंगे, तभी अजर व सवाब मिलेगा, तभी ये रुकन हमारे जिम्मे से पूरा हो सकेगा, वरना किसी और शख्सियत की इत्तबा और पैरवी हमारे दिलो दिमाग में बसी हुई है, और उसके मुताबिक अगर हम हज अदा करते हैं तो हमारा हज अदा नहीं होगा। आइए, हज के जितने भी आमाल हैं हमें इसी चीज का दर्श देते हैं, सबक देते हैं। हज में जितने भी आमाल अंजाम दिए जाते हैं, आइए मैं कुछ चीजें शुमार करा देता हूं कि बंदा हज में जो बुनियादी आमाल अंजाम देता है, वहां बहुत सारे सवालात खड़े होते हैं। इंसान हज की अदायगी की जगह कहां है,
किसी भी मुसलमान के लिए हज की अदायगी की जगह मक्का मुकर्रमा है, खाने काबा है। इसके अलावा कोई जगह, हर कोई ऐसी जगह नहीं है दुनिया के अंदर जहां ये इबादत अंजाम दी जा सकती हो। तो हमारे दिलो दिमाग में यह सवाल तो पैदा हो सकता है कि नहीं कि आखिर अल्लाह ताला ने मक्का ही को क्यों मुंतखब फरमाया है, हम यही हज करने के लिए क्यों जाते हैं। और तालिब इल्मी के जमाने का एक वाकया याद आता है मुझे कि उस मौके से गारे हिरा, हिरा पहाड़ी पर चढ़ने का इत्तेफाक हुआ। तो वहां लोग इधर उधर देख रहे थे और वो गार जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठकर इबादत किया करते थे, और पहली वही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उसी गार में आई थी। एक साहब कहते हैं इधर उधर देखने के बाद पहाड़ी पर खड़े होकर कि मालूम नहीं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत को यहां कौन सी चीज पसंद आई थी। हमारे मुल्क में इससे ज्यादा खूबसूरत हरे भरे पहाड़ सरजमीन मौजूद है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत को ये मालूम नहीं कि किस लिए ये जगह पसंद आई थी कि इतनी खुश्क जगह, इतनी गर्मी वाली जगह, इतनी उबड़ खाबड़ जगह, ऊंची नीची जगह। आखिर अल्लाह ताला को यहां क्या पसंद आया था, उसने अपने घर अपना घर यहां मुकर्रर फरमाया है और यही लोग हज करने के लिए आते हैं। और इसी तरीके से शरीयत ने हाजी के लिए जो महीने इस इबादत के लिए मुकर्रर की है, आप अपनी मर्जी से जब चाहें हज करने के लिए चले जाएं, सफर करें, आपके लिए दुरुस्त नहीं। इसके लिए मैंने जिक्र किया था शव्वाल का महीना है, ज़िलक़ादा का महीना है, ज़िलहिज्जा का महीना है। इन महीनों के अलावा आप हज का सफर तय नहीं कर सकते हैं। तो आखिर दिलो दिमाग में सवाल तो उठता है कि नहीं, आखिर शरीयत ने 12 महीनों को छोड़कर, 9 महीनों को छोड़कर ये 3 महीने उसमें से क्यों खास किए, इसकी क्या वजह हो सकती है। और इसी तरीके से हाजी जब एहराम बांधने की नियत करता है उसके लिए जगह मुकर्रर की गई है, मुतय्यन की गई है, और बाज जगह मक्का से बहुत दूर है और बाज मकामात मक्के से बहुत करीब है। किसी का मीकात नजदीक है, किसी का दूर है। सोच सकते हैं कि आखिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यह तफरीक क्यों की है, कुछ लोग ज्यादा दूर से एहराम की नियत करके आएंगे और कुछ लोग नजदीकी से मक्का में एहराम की नियत करके दाखिल हो सकते हैं। इस तरह के सवाल हो सकते हैं। और इसी तरीके से हाजी जब मक्का में पहुंचता है, तवाफ करता है अल्लाह रब्बुल इज्जत के घर का, और एक दफा नहीं 7 चक्कर उसको लगाने पड़ते हैं तवाफ, 7 चक्कर लगाने पड़ते हैं। आखिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये 7 चक्कर क्यों मुकर्रर फरमाए, 5 क्यों नहीं कर दिए, 9 क्यों नहीं कर दिए, और इससे कम ज्यादा क्यों नहीं कर दिए, इसकी हिकमत क्या है, इसका फलसफा क्या है। ये सवाल तो दिमाग में पैदा होता है कि नहीं होता है। यानी दाएं कंधे को खाली रखना है और बायां कंधा आपका ढका हुआ होना चाहिए एहराम की चादर से, तो आखिर इसमें क्या हिकमत है, क्या फलसफा है। और इसी के साथ साथ जो तवाफ के चक्कर है शुरू के 3, उनके अंदर आपको जरा तेज चलना है, दौड़ना है, थोड़ा सा हरकत करनी है, आम चाल से हटकर तेजी से चलना है। तो दिमाग में यह सवाल तो हो सकता है कि आखिर 3 ही में क्यों ये बात रखी गई है, सारे चक्करों में ये बात क्यों नहीं मुकर्रर की गई। इसके बाद इंसान सही करता है, 7 दफा दौड़ता है सफा और मरवा पहाड़ी के दरमियान, 7वीं दफा क्यों रखे गए हैं, 7 चक्कर क्यों मुकर्रर किए गए। और इसी तरीके से वो सारे सवाल पैदा होते हैं कि हाजी जब से एहराम बांधता है उसके लिए बहुत सारी चीजें जो पहले जायज थी हराम हो जाती हैं, ममनू हो जाती हैं। उसके लिए बाल तराशना, बाल काटना हराम हो जाता है, खुशबू लगाना हराम हो जाता है, बीवी जो हलाल थी इससे पहले एहराम बांधने के बाद हराम हो जाती है। सवाल पैदा होता है कि आखिर इसकी हिकमत क्या है, इसका फलसफा क्या है। अगर आप हज से मुतालिक जो किताबें लिखी गई है उनमें अगर से बाज़ उलमाए किराम ने इन सारी चीजों की हिकमत और फलसफा बयान करने की कोशिश की है,
ये बताने की कोशिश की है कि आखिर इसकी बुनियादी वजह और हिकमत क्या हो सकती है, लेकिन कोई ऐसा जवाब और कोई ऐसी हिकमत और ऐसा फलसफा जो मुनासिब हो, जो ठीक हो और जिसके बाद सारे एतराजात खत्म हो जाते हैं। उलमा ने जो हिकमतें बयान की है उन पर भी एतराजात हुए होते हैं, लेकिन हिंदी जबान में एक लफ्ज इसके लिए इस्तेमाल किया जाता है, सटीक जवाब, कि हम ये सारे आमाल क्यों करते हैं, इसका मुनासिब और दुरुस्त जवाब जिसके बाद सारे सवालात खत्म हो जाते हैं वो ये है कि हम ये आमाल इसलिए करते हैं और इस तरीके से इसलिए करते हैं चूंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको ऐसे ही किया। एक मोमिन का यह एतकाद होना चाहिए कि हमारे नबी ने यह ऐसे ही किया है, अगरचे इसमें बहुत सारी हिकमतें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दुनिया और आखिरत में रखी है, इसके बहुत सारे फायदे हो सकते हैं, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि जब तक हमें उस हुक्म की शरीयत की हिकमत न मालूम हो जाए और उसका फलसफा ना मालूम हो जाए उस वक्त तक हम उस पर अमल नहीं करेंगे। हम हज के ये आमाल क्यों इस तरीके पर अदा करते हैं, उसका सबसे सही जवाब यह है कि चूंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही किया। हज के आमाल अल्लाह के रसूल ने इसी तरीके पर अंजाम दिए, इसलिए हम इसी तरीके पर करते हैं, इसका यह जवाब। आइए मैं एक मिसाल से समझा दूं। सहाबे इकराम सहाबियात ने अपनी सारी जिंदगी में इसी को समझा है। एक ताबईया है मशहूर, मुआज़ा कहती है, कालत साल तो आयशे था फकुल तो मां बालुल हाइज तकजी असौम वाला तकजी असलाद। तो मुआज़ा कहती है कि मैंने आयशा सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हा से सवाल किया कि क्या वजह है हाइजा औरत जो खातून मंथली कोर्स से गुजर रही हो, एमसी आ रहा हो, वो औरत उसके लिए नमाज पढ़ना रोजा रखना हराम है ममनू है, रोजा नहीं रख सकती है नमाज नहीं पढ़ सकती है, हां वो अयाम गुजरने के बाद वो रोजे की कजा करेगी लेकिन नमाज की कजा नहीं करेगी। तो मुआजा के जहन में यह सवाल पैदा हुआ कि रोजा भी एक इबादत है, नमाज भी एक इबादत है, एक की कजा जरूरी करार दी गई है और दूसरी इबादत की कजा नहीं है, ऐसी खातून पर आखिर इसकी वजह क्या है, सबब क्या है। लिहाजा उनको जो जवाब दिया है वो सुनिए। आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा कहती है, कुलत कालत अहरूरियतुन अंते, क्या तुम हरूरिया हो। हरूरिया खवारिज का एक फिरका है। खवारिज वो लोग हैं जो इबादत में गुलू से काम लेते हैं, हद से ज्यादा इबादत करने वाले लोग हैं, लेकिन हमारी शरीयत में हद से ज्यादा इबादत करना मतलूब नहीं है, माफ फरमाइएगा। हमारी शरीयत में इबादत सुन्नत रसूल के मुताबिक अदा करना यह मतलूब है। हद से ज्यादा इबादत करने वाले लोग हैं जिनको खवारिज या खारजी कहा जाता है, और दीन में गुलू इंतहा पसंदी उनके यहां पाई जाती है और तरह तरह की मीम मेख निकालते रहते हैं, बाल की खाल निकालते रहते हैं, ये उनका मिजाज है। शरीयत के हर मसले में बाल की खाल निकालना ये अच्छी बात नहीं, शरीयत के हर मसले में नुक्ताचीनी करना ये अच्छी बात नहीं। एक मुसलमान का अकीदा तस्लीम का होना चाहिए कि हम अल्लाह उसके रसूल के हुक्म के आगे बगैर छुओ शरा उसको मानने के लिए तैयार। आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने उनसे कहा कि तुम तो हरूरिया मालूम होती हो, उस चीज फिक्र की मालूम होती हो खवारिज की फिक्र की। उन्होंने कहा कि नहीं, मैं हरूरिया नहीं हूं, मैं तो अल्लाह के रसूल की इत्तबा करने वाली हूं। कहा वला किन्नी असल, लेकिन मैं सवाल कर रही हूं पूछ रही हूं। कालत, सुनिए जवाब। आयशा सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हा ने जवाब दिया था, हर मुसलमान के दिमाग में जवाब रहना चाहिए। कहती है, काना युसीबुना ज़ालिक अला अहद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि ये परेशानी ये मुसीबत ये आजमाइश हर खातून पर अल्लाह ताला की तरफ से मुकर्रर की गई है।
ये मंथली कोर्स भी ख्वातीन के लिए एक आजमाइश है, और इन अय्याम में मर्दों को ख्वातीन की नफ्सियात को समझने की कोशिश करनी चाहिए, और बहुत हद तक सब्र व तहम्मुल का इन अय्याम में मर्द को मुजाहरा करना चाहिए, ख्वातीन को नहीं, मर्द हजरात को इन अय्याम में सब्र का मुजाहरा करना चाहिए। कितनी परेशानी होती है, कितनी तकलीफ होती है, आप नहीं जानते। बहरहाल ये अलग मसला है। तो कहा कि अल्लाह के रसूल के जमाने में सारी ख्वातीन पर यह कैफियत तारी हुआ करती थी, लेकिन मामला क्या था? फनूमरु बिकज़ाई सौम वला नूमरु बिकज़ाई सलात, हमें रोजे की कजा का हुक्म दिया जाता था और नमाज की कजा का हुक्म नहीं दिया जाता था। तो असल क्या है हमारे लिए? शरीयत का कोई भी हुक्म है हमारे लिए, असल क्या है कि हम तो अल्लाह के रसूल की सुन्नत के पाबंद हैं, आपके हुक्म के पाबंद हैं। उसकी हिकमत कोई भी हो, फलसफा कुछ भी हो सकता है, और बाद के फुकहाए किराम ने अगरचे इसका फलसफा, इसकी हिकमत भी बयान फरमाई है कि रोजे की कजा क्यों नहीं होगी और नमाज की, रोजे की कजा क्यों होगी और नमाज की कजा क्यों नहीं होगी। लेकिन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने इस उम्मत के हर फर्द को यह सबक दिया है, यह दर्श दिया है कि हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की हर हाल में पाबंदी करनी, उस हुक्म की हिकमत और फलसफा हमारी समझ में आए या ना आए, हमें यह करना है कि अल्लाह के रसूल ने अगर ये काम किया है तो वो हमें करना है, और अगर अल्लाह के रसूल ने वो काम नहीं किया है तो हमें नहीं करना है। अगर इस जज्बे के साथ हम हज जैसी अजीम इबादत अदा करेंगे तो बहुत सारी बिदात जो हज के नाम पर की जाती है उनसे बच सकते हैं, उम्मत को बचाया जा सकता है। लिहाजा उम्मत मुस्लिमा के दिलो दिमाग में यह शऊर और यह एहसास पैदा होना चाहिए कि हमारी जिंदगी का जो भी अमल है वो सुन्नत रसूल के मुताबिक ही अदा किया जाना चाहिए। इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो फिर इसी सिलसिले में आपसे गुफ्तगू होगी। वह आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।